me to welcome Smith Mallet, the Society for Promotion of Indian Classical Music and Culture amongst you to our JSB campus for the first time today. May we welcome this unique youth movement with chapter in over 300 towns all over the world with a warm round of applause. A renowned classical Kathak dancer for over a decade has made subtle innovations to this traditional dance form while preserving its classical style. Ustad Akram Khan ji on tabla symbolizes the seventh unbroken generation in his family carrying forward this art and tradition. So we are really, really very thankful for your august presence. Ustad Murad Ali Khan on sarangi, Loko Shankar ji on badan, and Janab Sohaib Hussain on vocal and harmonium will all lend a unique flavor to this great afternoon to commemorate late founder's birthday celebrations. Thank you very much. Am I visible to everyone? Yes? Okay. We don't need those. Thank you.
Organized in your school. So I really feel honored that I'm really lucky to be the first artist performing in your school. Thank you so much for inviting me along with the esteemed musicians of our country. Today we have a very, very famous tabla vadak of our country, Ustad Akram Khan ji, with me. Again, a very, very famous sarangi vadak of our country, Ustad Murad Ali Khan ji. My elder sister, Nupur Shankar on Padhant. Padhant is actually the correct word. It is written P-A-D-H-A-N-T. But in Hindi it's said, it's pronounced as Padhant. Padhant mane padhna, jo padhte hain usko padhant kaha jata hai. And then I have Shoaib Hassan, a very dynamic young vocalist, performing with such big artists of the country today, and he's been accompanying me in all my programs, and he's a little brother to me. I'm very happy to always have him with me. Thank you, Shoaib. And I would also like to introduce you to my special guests, who are my disciples, and one of them is my brother also. Today I have Shashwat Shankar with me, who is here. Shashwat, you can stand up and say namaste to everyone. Then I have Ikram, she is from Taiwan, and her real name is Yo Beti, and she, being a Taiwanese, she is learning two very difficult subjects of India, which is Kathak from me and Sarangi from my guru, Ustad Ghulam Sabir Khan Sahib ji, and Murad ji's father. Ikram is learning Sarangi from him. And Chu Lin Chu, who is again from Taiwan, a disciple of Ustad Murad Ali Khan ji. And it's really an honor, and it's such a, you know, delight to see these foreigners taking our art so beautifully and spreading it to their country, and, you know, spreading the knowledge of Indian art and culture so beautifully. So we should be very, very thankful to these children, and we should all clap for them very loudly. Don't you think so? And again, I have a very old disciple of me, who is also a friend of mine, and actually I would say I became a teacher in a very young age. At the age of 14, I became a teacher. But sahi maine mein mujhe ek, main guru nahi kahungi apne aap ko, but sahi maine mein kehte hain na, teacher sahi shagird banata hai. To bahut purani shagird hai meri, aur aaj wo aayi hai yahan, usko dekh ke mujhe badi khushi ho rahi hai. Usmita Rani, khadi ho jao. सामने आ जाओ, सबको अपनी शक्ल दिखा दो एक बार. सामने आके अपने भाई मुराद को सबको नमस्ते कह दो. आओ आओ भैया, ये मेरी बहुत पुरानी चेली है और अब दोबारा से डांस सीख रही है वो.
सो मेरे पुराने शागिर्दों को देख के मुझे लगता है कि हाँ भाई मैं बहुत कम उम्र से सिखा रही हूँ और अच्छे शागिर्द बनते तो और खुशी होती। एनीवेज आप बहुत इंग्लिश में बात कर रही हो, हिंदी में बात करते हैं और सीधा डांस की बात करते हैं। कथक का परफॉर्मेंस है यहाँ, आई एम श्योर आप लोग कथक के बारे में जानते हैं, सुना है, देखा है, किया है, कितने लोगों ने किया है? हाँ, एक लड़का दिखा वो चश्मे में और एक वो लड़की दिखी। आपने किया है डांस थोड़ा बहुत? अच्छा चलिए, सुना तो है कथक के बारे में। कथक का मतलब मैं आपको बता दूँ एक छोटी सी स्टोरी ब्रीफ में कि कथक का मतलब है कथा, स्टोरी, और हम कथक डांसर्स कथाकार के रूप में जाने जाते हैं। मंदिरों के टाइम में कथा शुरू हुआ कथावाचक के रूप में, जिसमें पौराणिक कथाओं पर कथाएं कहते थे, रामायण पर, महाभारत पर। दौर बदलते बदलते आज का दौर है जहाँ रिदम की कथा कहते हैं। तो इसीलिए मैं पहले आपको, क्योंकि ये एक एजुकेशनल प्रोग्राम है, ये एक कॉन्सर्ट नहीं है, ये लेक्चर कम डेमोंस्ट्रेशन है। कथक का जो पहला हम शुरू करते हैं उसको कहते हैं विलंबित लय। विलंबित लय इज द स्लोएस्ट लय फ्रॉम वेयर वी स्टार्ट आर यू नो एनी कॉम्पोजिशन। जैसे कि दिल की धड़कन होती है ना, कैसे रिदम, लोग कहते हैं कि रिदम सिर्फ आर्टिस्ट लोग ही जानते हैं क्योंकि वो कथक डांसर है, म्यूजिशियन है, इसलिए उनको ही पता है। ऐसा कुछ नहीं है, रिदम तो सबके अंदर है। आप लोग कथक नहीं करते, म्यूजिक नहीं करते तो आपके अंदर रिदम नहीं है। रिदम नहीं होता तो यहाँ बैठे भी नहीं होते। रिदम है इसीलिए बैठे हैं, सांस ले रहे हैं। और वो रिदम क्या है? धप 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 धप, है ना, रिदम ही तो है ना। अब इस धप धप में हम अगर अपने बोल कह देते ना धिन धिन ना ना धिन धिन ना ना तिन तिन ना ना धिन धिन ना धक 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 ना धिन धिन ना ना धिन धिन ना ना तिन तिन ना ना धिन धिन ना धक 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 ना धिन धिन ना ना धिन धिन ना ना धिन धिन ना धिन धिन ना ना धिन धिन ना ना धिन धिन ना ना धिन धिन ना धिन धिन ना ना। सिर्फ उस धक धक पे ना धिन धिन ना कह लिया हमने और कुछ नहीं। अब जैसे सब्जी वाला जब सब्जी बेचता है, उसका काम तो सब्जी बेचना है, लेकिन वो रिदम में क्यों बात करता है? वो कभी ऐसे बोलता है, ए बहन जी 100 ग्राम धा निया चाहिए आपको? बोलता है ऐसे? नहीं बोलता। या ऐसे बोलता है, 1 किलो आ लू चाहिए आपको? ऐसे बोलता है? नहीं। तब वो रिदम में ही बोलेगा, बहन जी 1 किलो आलू ले लो, बहन जी 100 ग्राम धनिया ले लो। तो क्या है धनिया? धनिया 1 2 3 तई, आलू 1 2 3 टमाटर 1 2 3 तई सा, चुकंदर 1 2 3 तई सा, है ना रिदम में? सब रिदम के अंदर ही है। अब जैसे कि 1 2 बोल में पढ़ रही हूँ, अच्छा अब जैसे मैं अपनी भाषा में जो हमारी रिदम की भाषा है उसमें 1 बोल पढ़ रही हूँ, ठीक है, सुनिए उसको। दा प्रति ना ना दिन दिन ना ना प्रति दिन ना प्रति दिन दिन ना ना दिन दिन ना ना दिन दिन ना हमारा बोल। तद दिन ता दिन ता तद दिन ता तद दिन तद दिन तद दिन ता दिन तद दिन तद दिन तद दिन ता दिन तद दिन तद दिन तद दिन ता दिन। ये हमारी भाषा है। अब सारी जनता की भाषा सुनिए। ना दिन दिन ना ना दिन दिन ना धनिया मिर्ची और टोमेटो की चटनी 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 खा ले चटनी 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 खा ले चटनी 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 खा ले। ये सारी जनता की भाषा है ना। अब फिर से हमारी भाषा में सुनिए, दिन दिन ना दिन ना हमारी भाषा। तद दई ता तद तद दई ता तद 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 दई ता हरी निता हरी निता हरी निता हरी निता ता तद दई ता तद तद दई ता तद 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 दई ता हरी निता हरी निता हरी निता हरी निता तद दई ता तद तद दई ता तद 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 दई ता हरी निता हरी निता हरी निता हरी निता। क्या बात, ये हमारी भाषा है। अब आम भाषा सुनिए, रस रस गुल्ला खा ले बेटा खा ले बेटा खा ले बेटा खा ले बेटा खा।
बजाना है ना, तभी तो चीजें निकल के आएंगी। और क्या? चलो अब नेचर से जुड़ी हुई, इसका मतलब रिदम इज एवरीवेयर, देयर इज नो स्पेस नो प्लेस वेयर रिदम इज नॉट देयर। पूरे यूनिवर्स में रिदम है, हर जानवर में रिदम है, चिड़िया की उड़ान में रिदम है, शेर के दहाड़ में रिदम है, उसके चाल में रिदम है, ये हिरण के कुलाचे में रिदम है, इंसानों के बॉडी में रिदम है। एक बड़ा सुस्त हमेशा सुस्त रहता है, उसके बॉडी में सुस्त रिदम है, एक हमेशा चुस्त रहता है, उसके बॉडी में चुस्त रिदम है। तो रिदम हर जगह है। एक चिड़िया दिखा रही हूँ जो उड़कर आती है, घोंसले में उसके बच्चे खाने के लिए रोते हैं, उनको खाना खिलाती हैं और वापस उड़ के चली जाती है। इसको देखिएगा, गिनती में कहूँगी लेकिन उसके रिदम को समझ लीजिएगा।
अलग अंदाज के चक्कर दिखेंगे, जो कि कथक की बड़ी खासियत है।